हेलो एवरीवन, अगेन वी डिस्कस चैप्टर नंबर 6th क्राइसिस ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल ऑर्डर। फर्दर वी विल डिस्कस अबाउट दैट कॉन्स्टिट्यूशनल एमरजेंसी एंड इट्स इफेक्ट। इन द केस ऑफ प्रेसिडेंट गेट्स रिपोर्ट फ्रॉम द प्रेसिडेंट ऑफ कम्स टू और द कम टू नो फ्रॉम द एनी अदर सोर्सेज that the administration of a particular state is not being run according to the provision of the constitution। अगर president से या किसी भी तरह से ये report मिल जाए किसी other source से कि किसी एक state में constitution provision के according administration नहीं चल रहा, then he can declare constitution emergency। at that time government can declare, prime minister can declare constitutional emergency in the state under article 356 of the constitution। आर्टिकल नंबर 356 के अधीन वो कॉन्स्टिट्यूशनल एमरजेंसी इम्पोज कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको नेशनल एमरजेंसी बोला था, आर्टिकल नंबर 352 में के अंडर इम्पोज की जा सकती है, कॉन्स्टिट्यूशनल होएगी आर्टिकल नंबर 356। द प्रोक्लेमेशन ऑफ एमरजेंसी नीड टू बी प्लेस्ड बिफोर पार्लियामेंट फॉर अप्रूवल विद इन 2 मंथ। डिक्लेयर करने से पहले पार्लियामेंट से अप्रूवल लेनी होगी 2 मंथ के बीच बीच में। एंड आफ्टर द अप्रूवल, अप्रूवल के बाद ऑफ द पार्लियामेंट इट कैन लास्ट फॉर 1 ईयर, तो ये 1 साल के लिए हो सकती है, एंड बियॉन्ड 1 ईयर भी हो सकती है। ठीक है, इफ़ द टेन्योर विल बी कम्प्लीटेड एट दैट टाइम वी कैन इंक्रीज दैट टेन्योर फॉर द बियॉन्ड 1 ईयर। सो द प्रोक्लेमेशन ऑफ एमरजेंसी कैन बी चैलेंज इन द कोर्ट, सो इट इज जस्टिकेबल। नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट इफेक्ट्स, effects of constitutional emergency। The president can take all or some powers of the state executive in his own hand or can hand over to the official subordinate to him। Generally executive power of the concerned state the used by governor of the state, therefore this emergency is also given the name of governor's rule। Legislative assembly of the concerned state is either dissolved or kept under suspended animations। So union parliament gets a right to pass law on the subject list including the state list, you can see। Otherwise student you know that ki state list always under control the state government, but during the constitutional emergency union government will concern that things। So council of state of the concerned state is dismissed। President can make necessary arrangement to run the state administration। Till date constitutional emergency has been imposed in various states for about 122। Total 122 emergencies imposed ho chuki hain till date। Is that clear? Now we are talking about financial emergency। In the case of president is satisfied that a situation has arisen whereby financial stability or credit of India or of any part of the territory therefore the threaten, he may declare financial emergency under the article 360 of the constitution। Students previous I told you about that national emergency under the article 352, constitutional emergency under the article 356, now financial emergency can declare under the article 360। So once declared the emergency can continue till indefinite period। The proclamation of emergency needs approval of parliament within 2 months again like constitution। Its effect is president can issue direction to the state government about the use of their financial powers and the president can reduce the salary and allowance of any classes of the government employees। Like nowadays due to COVID-19 you heard about that government think about that for the government employees they will reduce the salaries and allowance too। Further president can ask the state government to send their money bill passed by state legislature for his consideration। President स्टेट लेजिस्लेचर से पास किए हुए बिल को मंगवा सकता है फॉर द कंसिडरेशन। प्रेजिडेंट कैन टेक स्टेप टू ब्रिंग फाइनेंशियल स्टेबिलिटी इन द कंट्री। इज इट क्लियर? तो इसकी वैल्यूएशन अगर एमरजेंसी पार की जाए तो HV कामनाथ ने कहा था कि ही सेड दैट इट इज़ अ डे ऑफ शेम एंड सॉरो, मे गॉड हेल्प द इंडियन पीपल। ही सेड दैट कि ये बहुत ही शर्मिंदगी और दुख का कारण है अगर इंडिया में एमरजेंसी लगती है तो। तो वी आर टॉकिंग अबाउट इट्स अ बिटर मेडिसन।
दे सेट दैट इट्स बिटर मेडिसिन, जो फ्रेमर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है, दे कम टू नो अबाउट दैट कि ये कड़वी दवाई की तरह है, लेकिन ये ज़रूरी है। जैसे एक हम कड़वी दवाई लेते हैं अपनी बॉडी को ठीक करने के लिए इफ़ वी आर नॉट फीलिंग वेल, तो इसी तरह से ये भी एक बिटर मेडिसिन है जो कि मस्ट है देश के हालात को ठीक करने के लिए। फर्स्ट ऑफ ऑल नेसेसरी अरेंजमेंट वर नीडेड टू बी मेड टू मेंटेन यूनिटी एंड इंटेग्रिटी, ये इसलिए मेंटेन की जाती है ताकि जो ज़रूरी काम है वो किए जाएं देश की एकजुटता को बनाने के लिए। नेक्स्ट कंडीशन ऑफ दैट टाइम डिमांडेड द एस्टैब्लिश ऑफ स्ट्रॉन्ग गवर्नमेंट एट दैट टाइम, ये कंडीशन होती है कि सेंट्रल गवर्नमेंट स्ट्रॉन्ग हो। नेक्स्ट, अगर आपने इंटरनल एक्सटर्नल थ्रेटन से सेव करना है कंट्री को, इफ़ वी नीड सेव द कंट्री फ्रॉम इंटरनल एंड एक्सटर्नल थ्रेट इज रिस्पॉन्सिबल ऑफ द सेंटर, नेसेसरी अरेंजमेंट नीडेड टू बी मेड इट, तो सरकार को ज़रूरी है कि अरेंजमेंट किए जाएँ प्रॉपर। द इंटरेस्ट ऑफ स्टेट आर ऑलवेज सुपीरियर इंस्टेड ऑफ इंडिविजुअल इंटरेस्ट, एक आदमी के इंटरेस्ट को देखते हुए देश को खतरे में नहीं डाला जा सकता, तो देश का इंटरेस्ट सबसे पहले है एज कंपेरेटिवली वन पर्सन। सो इंडिया रिमेन स्लेव फॉर सेंचुरी सिंपली बिकॉज द एब्सेंस ऑफ स्ट्रॉन्ग सेंट्रल अथॉरिटी, अगर स्ट्रॉन्ग सेंट्रल अथॉरिटी नहीं है तो इंडिया में आज़ादी रहना मुश्किल है, दोबारा से वो स्लेव हो सकता है। सो स्टूडेंट्स वी डिस्कस अबाउट द फाइनेंशियल एमरजेंसी एंड कॉन्स्टिट्यूशन एमरजेंसी, फर्दर वी विल डिस्कस इन नेक्स्ट वीडियो।